हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपको बताना है हंसना को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? स्माइल। स्माइल नहीं, लाफ। क्या बात है, उठा लो। भारत में सबसे बड़ा सोलर प्लांट कौन से राज्य में है? जापान। जा पीछे जा। आसाम। आसाम में नहीं है। उड़ीसा। उड़ीसा में भी नहीं है। मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में नहीं। भारत। भारत में नहीं है। भारत का कौन सा राज्य है? छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में भी नहीं है। दिल्ली। दिल्ली नहीं है। दिल्ली में भी